A very lovely good morning to every students. Today I will explain you from your EVS book chapter 3 uses of animals. Let's start the chapter. Many kinds of animals are useful to us. Animals like cows, sheep, goats, buffaloes and yak are kept on farms. Such animals are called farm or domestic animals. As we know students that एनिमल्स आर वेरी यूज़फुल टू अस. जो जानवर होते हैं वो हमारे लिए बहुत यूज़फुल होते हैं, वो हमारे बहुत काम आते हैं. जैसे गाय, भैंस, बकरी, भेड़, ये सब हम फार्म्स में पालते हैं और इसलिए इनको डोमेस्टिक एनिमल्स कहा जाता है. हॉर्सेस, कैमल्स एंड बुलक्स आर यूज टू टेक पीपल फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर. एनिमल्स लाइक ऑक्सन आर यूज टू टिल द फील्ड्स. जैसे हॉर्सेस, कैमल्स और बुलक्स हैं, ये पीपल को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में हेल्प करते हैं. और एनिमल्स जैसे ऑक्सन हैं वो खेतों को जोतने में भी हमारे लिए यूज़फुल होता है. कैमल्स, डंकीज, बुलक्स एंड याक्स आर यूज टू कैरी थिंग्स फ्रॉम प्लेस टू प्लेस. जैसे ऊँट है, डंकीज हैं और बुलक्स हैं और याक्स हैं, ये सामान को भी एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने में हमारी हेल्प करते हैं. नाउ लेट्स कम टू सम इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स. इन वेरी कोल्ड प्लेसेस लाइक ग्रीनलैंड, पीपल यूज डॉग्स एंड रेनडियर टू कैरी थिंग्स फ्रॉम प्लेस टू अनदर. इट मीन्स कि जो बहुत ठंडा प्रदेश है जैसे ग्रीनलैंड है, वहाँ पर लोग सामान को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए डॉग्स और रेनडियर का यूज़ करते हैं. Now let's come to the next page. Food from animals. We drink milk, butter, cheese, curd and ghee are made from milk. We get milk from cows and buffaloes. जैसे कि हम जानते हैं कि हमें जो दूध है वो काउज़ और बफेलो से मिलता है और उस दूध से ही हम पनीर बनाते हैं, मक्खन बनता है, दही बनता है और घी भी बनाया जाता है. People living in desert use camel's milk, while people living in the Himalayan mountains use the milk of yaks. जो लोग रेगिस्तान में रहते हैं वो कैमल का मिल्क पीते हैं और जो लोग हिमालय पर्वत पर रहते हैं वो याक्स का दूध निकालकर उसे यूज़ करते हैं. We also eat honey. Bees make honey from the juice of flowers. जैसे कि आपको पता है कि हम हनी भी खाते हैं और हनी मधुमक्खियाँ बनाती हैं. मधुमक्खियाँ फूलों के अंदर जो नेक्टर होता है, जो स्वीट जूस होता है, उससे वो उस शहद को बनाती हैं. Some people use the eggs of hens and ducks as food. Some people eat the meat of goat, chicken and fish. कुछ लोग स्टूडेंट्स अंडे खाते हैं. जो अंडे हमें किससे मिलते हैं? मुर्गियों से मिलते हैं, बत्तख से मिलते हैं. और कुछ लोग होते हैं जो मीट खाते हैं और मीट किसका होता है? जैसे गोट का, चिकन का, फिश का. सिल्क, वूल एंड लेदर फ्रॉम एनिमल्स. वी गेट सिल्क फाइबर फ्रॉम सिल्कवॉर्म्स. इट इज़ यूज्ड टू मेक सिल्क क्लॉथ. Wool is made mainly from the hair of sheep and goats. We also get wool from camels and rabbits. Wool is used to make warm clothes. Students, रेशम के कीड़े से रेशम बनाया जाता है और वो रेशम के कपड़े बनाने के लिए यूज़ किया जाता है. जैसे कि हम जानते हैं कि ऊन जो है वो भेड़ और बकरियों के बालों से बनाई जाती है और हमें कैमल से भी और रैबिट से भी वूल मिलती है. जैसे हम जानते हैं कि जो ऊन के कपड़े होते हैं वो हमारे सर्दियों के कपड़े बनाने में काम आते हैं ताकि उससे हमें गर्माहट मिल सके. शूज़, बेल्ट्स एंड बैग्स कैन बी मेड फ्रॉम लेदर. लेदर इज़ मेड फ्रॉम द स्किन ऑफ डेड एनिमल्स सच एज गोट्स, काउज एंड एनिमल्स. जैसे कि हमें पता है कि जो लेदर है वो गोट्स, काउज और कैमल्स की
जब वो मर जाते हैं तो उनकी स्किन से बनाया जाता है और उनकी उस लेदर से शूज़ बनते हैं, बेल्ट्स बनती हैं, बैग्स बनते हैं और भी बहुत सारी चीज़ें बनती हैं. नाउ लेट्स कम टू द नेक्स्ट पेज. Pets. Some animals such as cats and dogs are kept at home. They are called pet animals. कुछ जानवर ऐसे होते हैं जिन्हें हम घर में पालते हैं, जैसे कैट्स एंड डॉग्स. डॉग्स आर कॉल्ड पीपल्स बेस्ट फ्रेंड. स्टूडेंट, जैसे कि हमें पता है कि अक्सर हम अपने घरों में डॉग्स पालते हैं क्योंकि डॉग्स जो हैं वो लोगों के बेस्ट फ्रेंड के रूप में जाना गया है. दे गार्ड अवर होम्स. वो हमारे घर की सुरक्षा करते हैं. ट्रेन डॉग्स guide people who cannot see to move safely. Trained dog also help the police. We must take good care of our pets. जैसे कि हम जानते हैं कि कुछ डॉग्स को ऐसे ट्रेनिंग दी जाती है ताकि वो उन लोगों की हेल्प कर सके जो लोग नहीं देख पाते हैं, और कुछ ट्रेन डॉग जो हैं वो पुलिस की हेल्प करते हैं. इसलिए हम अपने घरों में जिन पालतू जानवरों को पालते हैं उन्हें हमें बहुत संभाल के रखना चाहिए और उनकी अच्छे से देखभाल करनी चाहिए. नाउ लेट्स रीड द इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स. वी शुड प्रोटेक्ट वाइल्ड एनिमल्स. हमें जंगली जानवरों को बचाना है क्योंकि ये धीरे धीरे हमारे अर्थ से कम होते जा रहे हैं. Do not buy leather items made from the skin of wild animals such as snake. हमें कोई भी ऐसा लेदर आइटम, कोई भी ऐसे चमड़े का, कोई भी ऐसी चीज़ नहीं खरीदनी होती है जो किसी जानवर की स्किन से बनी हो. Do not keep birds in cages as pet. हमें कोई भी बर्ड को किसी भी पिंजरे में उसे पाल के नहीं रखना चाहिए. कीवर्ड्स: डोमेस्टिक, फार्म एनिमल्स. एनिमल्स केप्ट ऑन फार्म्स और होम्स. डोमेस्टिक एनिमल्स वो होते हैं जो फार्म्स में पाले जाते हैं. पेट एनिमल्स, एनिमल्स दैट कैन बी केप्ट एट होम. जो जानवर घर में पाले जाते हैं वो पेट एनिमल्स मतलब पालतू जानवर कहलाते हैं.